दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि Xiaomi फोन में नो सर्विस प्रॉब्लम को कैसे ठीक किया जाता है। एक कस्टमर मेरे पास Xiaomi फोन लेकर आया जिसमें नेटवर्क बिल्कुल नहीं आ रहा था। फोन में नो सर्विस लिखा दिखा रहा था। फिर मैंने सेटिंग्स में जाकर बेस बैंड चेक किया तो देखा कि बेस बैंड अननोन था। इसके बाद मैंने बेस बैंड आईसी को सावधानी से हटाकर अच्छी तरह क्लीन किया और दोबारा रीबॉल करके लगाया। फोन ऑन करने के बाद नेटवर्क वापस आ गया और दोनों सिम सही तरीके से काम करने लगे। साथ ही बेस बैंड की समस्या भी पूरी तरह ठीक हो गई। ऐसी ही मोबाइल रिपेयरिंग की सीखने वाली वीडियो देखने के लिए हमारे पेज को फॉलो करें और जुड़े रहें।